तो भैया एक बार फिर से हम अनबॉक्स करने वाले हैं सबसे सस्ते और सबसे बेहतर वायरलेस माइक्रोफोन को, जो कि लोग कहते हैं। अब ये कितना सस्ता है और कितना महंगा है, कितना अच्छा है कितना बुरा है, ये तो हम आपको फुल वीडियो बनाकर ही बताएंगे। लेकिन ये आप यहाँ पर कुछ अनबॉक्सिंग वीडियोस देख सकते हैं इस वायरलेस माइक्रोफोन के। कुछ इस तरह का प्रोडक्ट हमारे सामने आता है। ये है इसका ट्रांसमीटर और इसके साथ में आता है एक रिसीवर, जो कि कुछ इस तरह का है। यहाँ पर हम इसकी पॉलिथीन को यहाँ पर हटा लेते हैं। पॉलिथीन को हटाने के बाद कुछ ये इस तरह का प्रोडक्ट हमारे सामने आता है। इसके बाद यहाँ पर इसकी जो डाटा केबल है और यहाँ पर कुछ एक्सटर्नल आइटम जो पे मिल जाते हैं। फाइनली ये हमारा प्रोडक्ट